आ रही है 14,037 पूर्वोत्तर संपर्क क्रांति एक्सप्रेस, जो कि नई दिल्ली को चलती है। भाई क्या ही स्पीड में आ रही है। और प्रायोरिटी देखो कितनी देर से ग्रीन सिग्नल कर रखे हैं, करीब आधे घंटे से ग्रीन सिग्नल कर रखे हैं। और इसके आगे निकली अभी कानपुर शताब्दी एक्सप्रेस। तो भाई मजा दुगना होने वाला है। मुझे पता है इसकी स्पीड कम हो ही नहीं सकती। कुछ लोगों की तो ये बहुत ही ज्यादा फेवरेट ट्रेन है। गाइस पूर्वोत्तर संपर्क क्रांति का ट्रैक चेंज कर दिया, अब इधर की बजाय एकदम से इधर आ गई। आ जाओ खींच दो।